हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। आई होप कि आप सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। सो गाइज, आज हम जा रहे हैं भुरमुड़ी, जो भुरमुड़ी पे वाटरफॉल है वहीं जा रहे हैं। तो मैंने सोचा साथ साथ व्लॉग भी बना लेते हैं। सो गाइज स्टे ट्यून्ड और व्लॉग को एंजॉय करो। सो गाइज नाउ वी आर गोइंग। पूरा घूम के जाना पड़ेगा मुझे तो। खाली कर लो यार, ये कर लो। सो गाइज, जहाँ तक गाड़ी से आना था वो रास्ता तो हम कर चुके हैं। मैं लेके आया हूँ, इन बच्चों को रास्ता नहीं पता था। तो अब हमें पैदल चलना है और ये बोल रहा है कि रास्ता बहुत गंदा है, तो हमें पता नहीं है। अब चलते हैं और देखते हैं कि कैसा रास्ता है। तो चलो यहाँ से ब्रो 2 दिन बारिश में आए बस कैसे। तो हमारे संग शौर्य गाइड और पीछे रजत देसी और अंकल भी देसी। और अब हम चलते हैं फटाफट से। पहले मैंने बोतल आई मार लो यार। गाइस धूप बहुत तेज हो रही है। क्या बहुत तेज धूप हो रही है गाइस, अभी छाया हो गई है। तो अब चलते हैं फटाफट और आपको दिखाते हैं पहुंच के नहीं भी रास्ता भी दिखाएंगे जहाँ पे थोड़ा खराब दिखेगा। अभी तो सही है रास्ता, आगे जाके दिखा रही हूँ आपको। ये शौर्य इतना हीरो बन रहा है ना गाइस, इसको रास्ता पता करके सबको गलत रास्ते में भेज रहा है। जून में अप्रैल फूल बना दिया है। बदला ले लिया जाएगा। ठीक है गाइस, देखते हैं आगे रजत शौर्य से कैसे बदला लेता है। पॉन्ड टाइप का है, बाकी बहुत प्यारा ऐसा गार्डन है यहाँ पे। गार्डन क्या, एक फील्ड है प्यारा सा। बाकी शौर्य, अंकल, रजत तीनों आगे चले गए। अब मेरे को भी थोड़ा तेज चलना पड़ेगा, तो चलो। भाई बोल रहे ये झरना नाओ और फटाफट घर को चलो। ये फोटो चलो भाई, खाली करो जगह, ये रास्ता खाली करो यार, मुझे करने दो तो। गाइस पसीना हो गया बहुत ज़्यादा, धूप हो रही है। अब चलते हैं फटाफट से। अभी तो बहुत अच्छा जी है यार। गाइस ये है हमारा पुल जो हमने क्रॉस करना है, और ये हम कर चुके हैं। गाइस इतनी प्यारी प्यारी चीज़ें हैं ना, बट इनके संग बैठने का या यहाँ पे मतलब यहाँ बैठने का टाइम नहीं है। अभी हमने बहुत दूर जाना है, तो हमें फटाफट चलना पड़ेगा। तो चलो फटाफट चलते हैं। क्या करना है रजत? नीचे गिर गया, हड्डियां ना मिले। गज्जा, ये रास्ता है ना। नहीं ये जो कच्चे रास्ते आ गए ना, मुझे पकड़ना पड़ेगा। गाइस यहाँ से खराब रास्ता स्टार्ट हो गया है। यहाँ से गिरे तो बचेंगे। हमें इतना नीचे जाना है अभी। नीचे गए ना, जय माता दी। मैं तो
ये गजब है। गाइस अब मैं कर रही हूँ फ़ोन ऑफ क्योंकि मेरे को यहाँ पे चलने में डर लग रहा है। तो मेरा फोन लो यार, मैं भी भागूंगी थोड़ा। अब हम थोड़ा चलते हैं और फिर जहाँ पे मेरे को थोड़ा रास्ता ठीक दिखेगा तो फिर ऐसा गिरा। अभी वीडियो नहीं आनी चाहिए। ये आएगी गाना भाई गिर चुका है। जल्दी मारो, तुम प्लेन से के इंसान हो यार, हम अभी तुम लोग चप्पल में नहीं हो ना, चप्पल में हो तब बताओ। इसको जूते ले लो। हाँ दीदी आप जूती ले लो। मेरे शूज फिट नहीं आएंगे, मेरे तो बहुत छोटे पैर हैं। भाई तुम ही चप्पल ले। चल के बैठ गए। अरे मैं ऐसी पूछ यही पार्ट तो जरूरी है डालना। हाँ लो ठीक है भाई, अभी देखते हैं। आई एम ट्राइंग माय बेस्ट। तो यार ये समझ नहीं आ रहा मैं क्यों आया। बकवास जगह है। मैं तो इससे मजे में आया। ऐसा कर रहे जैसे खाई हुई है, सिर्फ पकड़ एकदम साले जूते में हूँ मैं, चप्पल में हूँ और एक काला लोअर पहना है, गंदा अलग है। भाई मैं तो वापस सोच रहा हूँ जाने। यार ये तो मैं भी सोच रहा हूँ अब ऊपर कैसे जाएंगे। मतलब इस जगह में कैसे जाएंगे, और जगह तो चलो ठीक है। ये छोड़ो, मैं तो आ गया हूँ अपने। अबे तो साले चप्पल देख रही है भाई, कोई भी ना ऐसी जगह में कोई चप्पल ना मैं था छूट लिया, नहीं आया चप्पल। गाइस हम पहुंच चुके हैं। गहरा किधर होगा पानी? तो ये है, मैं आपको दिखाती हूँ। यार कपड़े क्यों खोलने हो रहे? कपड़ों में रहेगा। मेरे को मत लेना। एक कहीं पे आई एम आउट ऑफ दिस। अंकल खोलो कपड़े, अपने खोलो क्या है? ठीक है फिजिकल में ओए ओए हमारा फोन तो और खराब है बेटा। मैं बहुत गुस्सा हूँ। चलो अरे सब मैं चेंज करने जा रही हूँ। अब फटाफट से चेंज कर लेती हूँ एक बार और फिर मैं भी जाती हूँ। वैसे वो लोग बोल रहे हैं कि बहुत ज़्यादा ठंडा पानी है, पर मैं जाऊँगी क्योंकि उनको देख के मेरा बहुत मन कर रहा है पानी पे जाने का, इसलिए फटाफट से एक बार चेंज कर लेते हैं और फिर उसके बाद जाएंगे। गाड़ी जाना चलने और उतरने में ही अब वो आफत आ जा रही है। तो एक बार यहाँ पे रूम है, तो यहाँ मैं चेंज कर लेती हूँ और फिर आपसे दोबारा मिलती हूँ। चेंज कर चुकी हूँ तो अब मैं जा रही हूँ ऊपर और आपसे मिलते हैं अब पानी पे जाने के बाद। तो गाइस मैं जा रही हूँ। हाँ गर्म हो गया गाइस बहुत। गाइस अब हम नहा चुके हैं अच्छी से, ये शौर्य है और ये मैं हूँ और हमारे पीछे झरना है और थोड़े लोग और आए हुए हैं यहाँ पे। तो गाइस अब हम जा रहे हैं, तो अब आपसे मिलते हैं रास्ते पे। मेरा अब हम जा रहे हैं
वो सब तो चेंज करके बैठ चुके हैं, ये सब मेरा तामझाम है, मैंने अभी चेंज करना है। तो फटाफट चलते हैं और फिर चेंज वगैरह कर लेते हैं और फिर मिलते हैं चेंज करने के बाद। ये तो बिल्कुल फिट हो के आ गया वहाँ से, मेरे को तो वही चेंज करना पड़ेगा, इसलिए अब चलना पड़ेगा। अभी बहुत ज़्यादा हमने चलना है, तो चलना शुरू हो ही चुका है। तो अभी कपड़े वगैरह चेंज कर लेते हैं फटाफट से और फिर चलते हैं। तो गाइस मेरी लाई हुई सनस्क्रीन अभी काम आ रही है। ओके, तो सनस्क्रीन लगाते हैं। सो गाइस हम चेंज भी कर चुके हैं, तो अब चलते हैं। गाइस आज हमने खूब सारी मेहनत कर ली है। और वो पहुंच गए थे ऊपर। पसीना वो गाइस हालत ख़राब हो चुकी है। वो सब लोग आगे चले गए, मैं ही बची हूँ सबसे लास्ट। वो माय गॉड, मैं दिखाती हूँ सबको। सब लोग आगे चले गए हैं, सबसे पीछे बट चलो चलो इसको ले चलो, ये पड़ा है। ना पुराने गांव वाले घर हैं और वो इतने प्यारे लग रहे हैं ना, देखो। ये डांट वाली इसको भेजो अभी, ये वीडियो ये भाई जा भाई। कितना प्यारा डॉग है। गाइस अब हम जा रहे हैं घर को, तो चलो।
गाइस अब हम घर पहुंच चुके हैं और घर पहुंच के हमने डिनर कर लिया है और अब ब्लॉग को कर लेते हैं यहीं पे एंड और अब मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे, तब तक के लिए बाय बाय।